सब आदमी का सिमिलरिटी क्या है? सिमिलरिटी यह है कि उन्होंने ज्ञान प्राप्त की है और साथ में संघर्ष किया है। इसलिए मुझे आपको यह कहना है, आज अगर मैं कुछ कहके जाना चाहती हूं तो यह बात कहके जाना चाहती हूं कि आज आप एक अपने आप से वादा करो कि आप ज्ञान प्राप्त करोगे। ज्ञान प्राप्त के लिए आप मेहनत करोगे, संघर्ष करोगे, और संघर्ष करोगे तो आपको लाइफ में बहुत कुछ आगे मिल सकता है। दूसरी एक आखिरी बात जो मैं आपसे कहना चाहती हूँ, जो मैंने हमेशा यूज की और आप ये यूज वापर सकते हो, बहुत सिंपल। आप कई बार बोलते हो कि नहीं यार, ये आपकी पढ़ाई में बोलते हो कि ये दाखिला बहुत मुश्किल है या ये सवाल मुझे आता नहीं है। आज के बाद कुछ भी ऐसे दाखिले आते हैं या सवाल आता है तो उसको आप मुश्किल मत कहो। आप ये समझो कि ये आपकी एक चुनौती है, आपको इस चुनौती को पार कैसा करना है। ऐसा समझो कि आपके ये दाखले को मैं या ये सवाल जवाब को व्हाटएवर मैं इसको सॉल्व करके मैं अपने आप को साबित कर दूंगी। इसके कारण आपका आत्मविश्वास, आत्मबल, आत्मशक्ति बहुत बढ़ेगी। तो मुझे आपको दूसरी बात ये कहनी कि हमेशा मुश्किलों को चुनौती समझो और वो लेके आगे बढ़ो। ये दो चीज करोगे, जब भी चुनौती और दिमाग में डाल दो, आप लाइफ में बहुत आगे आ सकोगे। हमें जो कहा जाता है नो पेन नो गेन, मुश्किल ही नहीं, अरे अगर मुश्किल नहीं होगी तो फायदा नहीं होगा। सो आपको जो जिस तरह लोहा आग में तपता है, फौलाद बनता है, आपको उस तरह संघर्ष करके लाइफ में आगे आना है। मैं हमेशा ये कहना चाहती हूँ। और बस विश यू ऑल द बेस्ट इन योर लाइफ एंड मेरा फेवरेट है भारत भाग्य विधाता। जय हिंद, थैंक यू। थैंक यू सो मच रुझान। रुझानने અહીં આવવા માટેનું અને અહીં લાવવા માટેનું એકમાત્ર કારણ એ તમે છો। અમે તમને ક્લાસમાં આવીને કહીએ કે છોકરીઓ તો આટલી બધી આગળ વધી શકે અને તમે એક કલ્પનાનો જગત દોડાવો કે છોકરી આટલી આગળ વધી શકે, તો અમે મંચ ઉપર લાવીને બતાવીએ છીએ કે એક છોકરી આ રીતે પણ આગળ વધી શકે જ્ઞાન અને સંઘર્ષની સાથે। તો જે કાર્યક્રમ માટે, જે પળ માટે આપણે સૌ ઉપસ્થિત થયા છે, કોણ ટેમ્પલ દલ વિદ્યાનગર, he always gives his blessings to Divinita Foundation and Nika Shukla, Pujya Sachidananda ji ne pan manch karava mate nu vinanti, Shri Siddharth Patel MLA Dabhoi SGCC president from Ahmedabad અને ખાસ કરીને નિવેદિતાના એક હુંફાળા મિત્ર સિદ્ધાર્થભાઈ અત્યારે ઉપસ્થિત છે। સિદ્ધાર્થભાઈ, આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે। શ્રી આસિત વોરા, મેયર ઓફ અમદાવાદ, અ ટ્રુ મ્યુઝિક લવર એન્ડ ફ્રેન્ડ ઓફ નિવેદિતા ફાઉન્ડેશન, અને ખાસ કરીને આ જ વિદ્યાર્થીઓ માટે અમદાવાદના દરવાજા તેમણે હંમેશ માટે ખુલ્લા રાખ્યા। અમદાવાદના દરવાજા ખુલ્લા રાખીને બેઠા છે અને તેમની બધી જ મશીનરી હંમેશા તેઓ વિનામૂલ્યે અર્પણ કરે છે। શ્રી રાહુલ કુમાર શ્રીવાસ્તવ, એમડી અમૂલ ડેરી, નિવેદિતા ફાઉન્ડેશન આજે તેમનો પણ મત સ્વીકાર કરશે, કારણ કે બધા જ વિદ્યાર્થીઓને તેમણે અમૂલનું દૂધ આજે અર્પણ કર્યું છે। શ્રી આર એસ સોલી, એમડી જીસી એમએમએફ લિમિટેડ, હાઈલી સપોર્ટિવ પર્સનાલિટી ફોર ધીસ ટાઉન એન્ડ નિવેદિતા ફાઉન્ડેશન, શ્રી આર એસ સોલી સર। સંદેશાની પ્રાથમિક શાળાની શિક્ષિકાબેન ઈલાબેન મેઘવાન, કે જેમણે સતત નીપાબેનનો ફોન જાય, હા બેન આપણે આ કામ કરવા જઈશું, અને સતત નીપાબેનની સાથે રહ્યા, નીપાબેનના દરેક કામમાં એ ઝુંપડપટ્ટીમાં જવાનું હોય કે શાળાનું કોઈ પણ કામ હોય એની સાથે રહ્યા, એવા ઈલાબેન મેઘવાનના કામ સાથે વધારે છે। કોલેજની વાત આવી હતી, રુઝાને તેમના વક્તવ્યમાં વાત કરી હતી કે જ્ઞાન મેળવશો, વિદ્યા મેળવશો તો કોઈ તમારી પાસે છૂટવી નહીં શકે। કેજીથી પીજી સુધીની દરેક કોલેજો એક જ ગામમાં હોય, દરેક બ્રાન્ચ એક જ ગામમાં હોય, એવા આપણે સદભાગી છે કે આપણા ગામમાં કોઈ એક પણ શૈક્ષણિક કોર્સ બાકી નથી। તો ચરતર રત્ન, શીલ માનવ રત્ન,
सरदार वल्लभ भाई पटेल यूनिवर्सिटी जेमणे मानद पीएचडी डिग्री अर्पण करी छे तेवा स्वप्नद्रष्टा शिक्षण मनुष्य अने शिक्षणनी विविध ब्रांच ने अमेरिका जई जाते मेळवी अने अहीं वल्लभ विद्यानगरमां आपणा आंगणे आपणने हाथ फरी करी आपवा बदल डॉक्टर सी एल पटेल साहेब आज आपणी वच्चे उपस्थित छे। तो आ साथे ज डॉक्टर सी एल पटेल साहेबने तेमना प्रेरक उद्बोधन माटे नम्र विनंती करू छू तेमज आवकारु छू। શિક્ષણ મહર્ષિ ચરતર રત્ન ડોક્ટર સી એલ પટેલ સાહેબ નવી દળ ફાઉન્ડેશન કા આમંત્ર સે પધારે હોય માન્ય રાજવંશી ગુજરાતના મહામાની ડોક્ટર કમલાદેવીજી શ્રી સદાપુર યુનિવર્સિટી વાઇસ ચાન્સેલર ડોક્ટર હરીશ ભાટ બેન શ્રી જુવાન ખંભાતા બેન શ્રી નિપા और ए ट्रस्ट के सब पदाधिकारियों इसी आपका ए फंक्शन में ज्ञान प्राप्त की है तो उसमें ए गंभीर की भी जवाबदारी सरकार को लेना चाहिए। और ऐसे ट्रस्ट नहीं होते उस गांव में आप जाएंगे तो बच्चों का जो यूनिफॉर्म है उसको लाने के लिए उनका माँ बाप के पास इतना पैसा नहीं होगा। तो इसलिए सरकार ने जो जिम्मेदारी ली है प्राइमरी एजुकेशन ट्रस्ट कर रहा है उसमें और भी विकास हो और समाज के लिए जो कार्य कर रहे हैं उसमें और भी ज़्यादा एरिया ले सके इतना ट्रस्टियों दूसरा ट्रस्ट तरफ से और समाज तरफ से उनको जो कुछ सरकार मिलना चाहिए वो मिले। जिसने देश के लोग सरदार वल्लभ भाई पटेल और स्वतंत्र वीर लोचन भाई पटेल जैसे राष्ट्रभक्तों ने लोक सेवकों की भेंट राष्ट्र को दी कि भूमि स्वातंत्र संग्राम से जुड़ी कई यादगार घटनाओं की साक्षी है। मुझे बताया गया है कि संस्था ने पहली बार सार्वजनिक स्तर पर गणवेश वितरण का कार्यक्रम आयोजित किया। मैं इस उदात्त कार्य के लिए संस्था के ट्रस्टीगण को धन्यवाद देती हूँ। इस क्षेत्र की पाठशालाओं में अभ्यासरत निर्धन परिवारों के बालकों को गणवेश वितरण करके संस्था ने शिक्षा अनुशासन एवं परस्पर समानता की भावना को जागृत करने की प्रेरणा प्रदान की है। मैं सराहना करना चाहूँगी निर्वाचन का जिसके प्रयासों की जिसके कारण इन बालकों को यह गणवेश प्राप्त हुए। इसके अतिरिक्त बालकों को वित्तीय सहायता वरिष्ठ जनों के लिए धार्मिक प्रवास का आयोजन महिला शिक्षा को प्रोत्साहन बालकों को स्कूल बैग और स्वेटर वितरण और शैक्षणिक पर्यटन जैसे सेवा कार्यों में भी संस्था कार्यरत है। ये खुशी की बात है। संस्था ने करीब 2000 गणवेश स्कूली बच्चों को वितरण किए हैं जो प्रशंसनीय पहल है। मैं आशा करती हूँ कि संस्था अपने इसी प्रकार के सेवा कार्यों को आगे बढ़ाए और इस पहल में दानदाता एवं संपन्न लोगों को भी समाज सेवा के कार्यों में सहयोग प्रदान करना चाहिए जिससे कि ऐसी संस्थाओं को सेवा कार्यों करने में सहायता प्राप्त हो सके। आज के इस अवसर पर उपस्थित सभी बालकों को कहना चाहूँगी कि आपको दिल लगाकर अध्ययन करें। शिक्षा ही उन्नत समाज की नवरचना का अभिनव मार्ग प्रशस्त करती है जो आप को समाज एवं देश के सेवा के लिए समर्थ बनाएगी। मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि प्रजातंत्र में आम आदमी ही सब कुछ है क्योंकि प्रजातंत्र चलता ही व्यक्तियों के आधार पर है। न कोई मशीन की जरूरत है न कोई जो है ना विशिष्ट लोगों की जरूरत है। हर नागरिक जो इस देश में पैदा होता है वो सब इस देश का अपने आप में एक विशिष्ट व्यक्ति है और जो छोटे बच्चे आज तैयार हो रहे हैं यही कल का भारत है। इसलिए इस कल के भारत को आज जितना अच्छा और जितना योग्य हम निर्मित करेंगे उतना ही आगे का हमारा भविष्य अच्छा होगा। मैं संस्था को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि उन्होंने जिस व्यवस्थागत तरीके से जिस एकता के साथ में और जिस सुनिश्चितता के साथ में
ये सारी व्यवस्थाएं की हैं वे धन्यवाद के पात्र हैं और शुभकामना करती हूँ कि वो और भी आगे अच्छा काम करें। आज के इस अवसर पर उपस्थित सभी बालकों को कहना चाहूँगी कि आप दिल लगाकर खूब अध्ययन करें, शिक्षा ही उन्नत समाज की नवरचना का अभिनव मार्ग प्रदर्शित करती है। शिक्षा के बिना आज के युग में कुछ नहीं है, चाहे कितना ही धन दौलत हो जाए, कितना ही यश हो जाए, कितना ही आपके पास में सामर्थ्य हो जाए, लेकिन अगर शिक्षा नहीं है, ज्ञान नहीं है, तो कुछ भी नहीं है। इसलिए ये अपने आप में प्रथम आवश्यकता है और आप भी इसको भरपूर ढंग से प्राप्त करें, ऐसा मेरा आपसे निवेदन है। शिक्षा ही उन्नत समाज की नवरचना का अभिनव मार्ग प्रशस्त करती है, जो आपको समाज और देश की सेवा के लिए समर्थ बनाएगी। अंत में संस्था ने मुझे समारोह में आमंत्रित किया, इसके लिए मैं संचालकों के प्रति आभार प्रकट करती हूँ और साथ ही आप सभी को मंगल कामनाएं प्रेषित करती हूँ। धन्यवाद। जय हिंद। आपकी प्रेरक उपस्थिति, आशीर्वचन और शुभकामनाएं के लिए निवेदिता फाउंडेशन आपके आभारी रहेंगे और हमारे विद्यार्थी भी आपकी प्रेरणा से आगे बढ़ने की एक नई शक्ति लेके यहाँ ले जाएंगे। फिर से एक बार आपका बहुत बहुत आभार महामहिम राज्यपाल डॉक्टर श्रीमती कमला। निवेदिता फाउंडेशन मंच पर उपस्थित सभी मेहमानों को एक स्मृति चिन्ह द्वारा फरी एक बार ऋण स्वीकार करना मांगे छे। महामहिम राज्यपाल डॉक्टर श्रीमती कमला ने स्मृति चिन्ह अर्पण करशे नीपा जी। गांधी विचारधारा ने जेमने सदैव जीवी छे तेवा कमला जी अपने वच्चे उपस्थित छे, माटे निवेदिता फाउंडेशन तेमने रेडियो प्रतिका विद्यार्थीना भविष्य साथे एक सुंदर कार्य थी शके तेवी निवेदिता फाउंडेशन ने हमेशा अभिप्सा अने शुभकामना रही छे। शिक्षण अधिकारी व्यासराज ने